Welcome to our channel Gyan Shree Educational Tutorial. Today I am here to teach you CTET Paper 1st Class 1 to 5th Mathematics Topic Volume. Now, definition of volume is, volume is a measurement of 3 dimensional space. Volume kya hai? 3 dimensional space ki measurement hi volume hai. The space occupied by closed 3 dimensional objects like a box, a notebook, a brick, etc. etc. These are three-dimensional figure which occupying space is a volume. Now we will discuss example of volume. Suppose there is 250 liter oil in a drum. Ek drum mein 250 liter oil hai. Then we can say total volume of oil in a drum is 250 liter. Or we can say capacity of drum occupying oil is 250 liter. Now we will discuss some important measurement of volume. 1 liter is equal to 1000 milliliter. 1 liter is equal to 1000 centimeter cube. 1 meter cube is equal to 1000 decimeter cube. 1 decimeter cube is equal to 1000 centimeter cube. 1 centimeter cube is equal to 1000 millimeter cube. Now we discuss measurement of volume and surface area of 3D figure. 3 dimensional figure jo hai unka volume kya hota hai aur unka surface area kya hota hai ye ab hum discuss karenge. Volume of a rectangular box, ek rectangular box hai hamare paas, uska volume kya hoga? Uska volume hoga hamare paas length into breadth into height. Width keh lo ya height keh lo, length into breadth into width. Now volume of a cubical box, क्यूबिकल बॉक्स का वॉल्यूम क्या होगा? साइड की क्यूब या फिर ए क्यूब, आप इसको ए को साइड भी बोल सकते हैं. ए इज इक्वल टू साइड, साइड की क्यूब. कोन का टोटल सरफेस एरिया ऑफ कोन क्या होता है? कोन का टोटल सरफेस एरिया कितना होता है? पाई आर इंटू एल प्लस में आर. कर्व सरफेस एरिया ऑफ कोन कितना होता है? पाई आर एल. यहाँ पे एल क्या है? यहाँ पे ये स्लेंट हाइट है कोन की. L is equal to under root R square plus H square. Now volume of a cone, cone ka volume kya hota hai? 1 by 3 pi R square H. Yaha pe R radius hai, H height hai. Now cylinder, cylinder ka total surface area kitna hota hai? Total surface area of a cylinder 2 pi R square plus 2 pi R H. आप इसको 2 पाई आर कॉमन निकाल सकते हैं, अंदर आर प्लस एच भी लिख सकते हैं. ओके, नाउ कर्व सरफेस एरिया ऑफ ए सिलेंडर क्या होता है? सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया कितना होता है? 2 पाई आर एच. वॉल्यूम ऑफ ए सिलेंडर पाई आर स्क्वायर एच. आर यहाँ पे रेडियस है, एच यहाँ पे सिलेंडर की हाइट है. इसके लिए हम कुछ फिगर भी ड्रॉ कर सकते हैं. सिलेंडर की फिगर क्या होती है? ये यहाँ पे सिलेंडर की फिगर है. कोन की फिगर क्या होती है? कोन किस टाइप का होता है? ये 3D फिगर है, 3D फिगर. ये कोन है हमारे पास, कोन की ये हाइट है और ये रेडियस है. इसी तरह से यहाँ पे सिलेंडर की रेडियस है और ये हाइट है. ये L है, कोन के अंदर ये रेडियस है और ये हाइट है. ठीक है. नाउ स्फीयर, टोटल सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर कितना होता है? स्फीयर का टोटल सरफेस एरिया 4 पाई आर स्क्वायर. कर्व सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, कर्व सरफेस एरिया जिसको हम टच कर सकते हैं, स्फीयर का कर्व सरफेस एरिया कितना होता है? ये भी 4 पाई आर स्क्वायर ही होता है. आर यहाँ पे रेडियस है स्फीयर की. वॉल्यूम ऑफ ए स्फीयर, स्फीयर ने कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया हुआ है? वॉल्यूम ऑफ ए स्फीयर कितना होता है? 4 बाय 3 पाई आर क्यूब. हेमिस्फीयर मतलब अर्धगोला. हेमिस्फीयर का फिगर ये है, यहाँ पे ये रेडियस है. टोटल सरफेस एरिया ऑफ हेमिस्फीयर कितना होता है? 3 पाई आर स्क्वायर. आर यहाँ पे हेमिस्फीयर की रेडियस है. कर्व सरफेस एरिया ऑफ हेमिस्फीयर कितना होता है? 2 पाई आर स्क्वायर. वॉल्यूम ऑफ ए हेमिस्फीयर कितना होता है? 2 by 3 pi r cube. These are 3 dimensional figure, total surface area, curved surface area and volume. Now we will discuss some problems on volume.
What is the volume of a box when length is 3 meter, breadth is 2 meter and height is 2 meter? बॉक्स का वॉल्यूम क्या होगा जब लेंथ आपको ये दी हुई है, ब्रेथ ये, हाइट ये. वॉल्यूम ऑफ ए बॉक्स होता कितना है? वॉल्यूम ऑफ ए बॉक्स इज इक्वल टू लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट. लेंथ यहाँ पे आपको 3 मीटर दी हुई है, 3 मीटर इनटू 2 मीटर इनटू 2 मीटर, हाइट भी 2 मीटर दी हुई है. 3 इंटू 2 6 मीटर इंटू 2 12 मीटर क्यूब, ये आपका वॉल्यूम आ जाएगा बॉक्स का. ठीक है. Now, the volume of a cylindrical vessel when diameter is 8 cm and height is 4 cm. Cylindrical vessel का volume क्या होगा जब आपको diameter 8 cm दिया और height 4 cm दी हुई है. Volume of a cylinder होता कितना है? Volume of a cylinder. Cylinder का volume होता है pi r square h. Pi r square h. Pi आप यहाँ पे 22 बटे 7 लेंगे. आर रेडियस आपकी कितनी है? डायमीटर यदि 8 है तो रेडियस कितनी है? 4 सेंटीमीटर. आर का स्क्वायर है इसलिए 4 इंटू 4 इंटू हाइट कितनी है? 4 सेंटीमीटर दी हुई है इसलिए 4. 4 चौक 16, 16 चौक 64, 64 की मल्टीप्लाई आप 22 के साथ करेंगे, डिवाइड में 7. मल्टीप्लाई कर लेंगे आप, कितना आ जाएगा? 1408 डिवाइड में 7. आप इसको डिवाइड कर लेंगे, 7 दूनी 14, 7 एकम 7, 1, 4. ये आपका वॉल्यूम आ गया है, सेंटीमीटर दिया हुआ है तो सेंटीमीटर क्यूब. ठीक है. नाउ द वॉल्यूम ऑफ ए कॉनिकल वेसल व्हेन रेडियस इज 3 सेंटीमीटर एंड हाइट इज 7 सेंटीमीटर. कॉनिकल वेसल का वॉल्यूम कितना होता है, मतलब कोन का वॉल्यूम कितना होता है? द वॉल्यूम ऑफ ए कोन, वॉल्यूम ऑफ ए कोन 1/3 पाई आर स्क्वायर एच. कोन का वॉल्यूम होता है 1/3 पाई आर स्क्वायर एच. 1/3 पाई कितना लेंगे? 22 बटे 7. रेडियस कितनी आपके पास? 3 सेंटीमीटर, 3 इंटू 3. हाइट कितनी दी हुई है आपको? 7 सेंटीमीटर इंटू 7. 7 से 7 कैंसिल, 3 3 9, 3 से 3 आप यहाँ पे कैंसिल भी कर सकते हैं. 22 दिए 66, 66 सेंटीमीटर क्यूब यहाँ पे आपके पास कोन का वॉल्यूम आ गया है. ठीक है. 50 लीटर एंड 250 मिलीलीटर मिल्क इज इन 25 बॉटल्स. The quantity of milk in 45 bottles is. 25 bottles में milk कितना है? 50 liter, 250 milliliter milk है. 45 bottles में milk की quantity कितनी होगी ये बतानी है. 25 bottles में milk कितना है? 25 bottles में milk है आपके पास 50 liter, 250 milliliter. Okay? अब 1 bottle में milk कितना होगा? 1 बॉटल का निकाल लेते हैं, फिर हम 45 बॉटल्स का निकालेंगे. 1 बॉटल में मिल्क कितना आएगा? यहाँ पे आप 50 लीटर 250 मिलीलीटर को डिवाइड कर देंगे किससे? 25 से. फिर यहाँ से आपके पास 1 बॉटल के अंदर कितना मिल्क ऑक्यूपाई हो सकता है वो आ जाएगा. कितना हो जाएगा? 25 से जब हम डिवाइड करेंगे 2 लीटर 10 मिलीलीटर. ये तो आ गया आपके पास 1 बॉटल में कितना मिल्क आ सकता है ये. अब 45 बॉटल्स में कितना मिल्क आ सकता है ये हमें निकालना है. तो हम 45 से इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, 2 लीटर 10 मिलीलीटर की हम मल्टीप्लाई कर देंगे 45 से. तो हमारे पास 45 बॉटल्स में कितना मिल्क आ सकता है ये हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा. कितनी हो जाएगी इसकी मल्टीप्लाई? 45 दूनी 90 लीटर, 45 की मल्टीप्लाई आप 10 के साथ करेंगे कितना हो जाएगा? 450 मिलीलीटर. इतना मिल्क 45 बॉटल्स में आ सकता है. Now, 100 ml juice is filled in one bottle and 5 such bottles are packed in one carton. The total number of cartons needed for 1000 milliliter of juice is. यहाँ पे आपके पास क्या है? 1 bottle के अंदर कितना juice occupy हो रहा है? 100 ml. ऐसी 5 bottles एक carton के अंदर pack की जा रही है. Total number of cartons की कितनी जरूरत पड़ेगी 1000 milliliter juice को occupy करने के लिए? वन बॉटल ऑक्यूपाई जूस 100 ml. एक बॉटल कितना जूस ऑक्यूपाई करती है? 100 ml. ऐसी 5 बॉटल है तो 5 बॉटल ऑक्यूपाई करेंगे कितना जूस? 5 के साथ हम मल्टीप्लाई कर देंगे यानी 500 ml. 500 ml मतलब यहाँ पे आप है ना इसको
लीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। एक लीटर बराबर होता है 1000 मिलीलीटर, तो 1 मिलीलीटर कितने के बराबर, 1 मिलीलीटर कितना हो जाएगा 1/1000 लीटर, तो 500 × 1/1000 लीटर यानी हाफ लीटर। हाफ लीटर जो आपके पास यहाँ पे जूस है वो कितने कार्टून के अंदर पैक किया जा रहा है, 1 कार्टून के अंदर। हाफ लीटर जूस इन दी बोतल आर पैक्ड इन 1 कार्टून। हाफ लीटर जूस जो आपका है बोतल के अंदर वो कितने कार्टून में पैक किया जा रहा है, 1 कार्टून के अंदर। इसी तरह से आपके पास ये यहाँ पे आपका हाफ लीटर है, 1 लीटर कितना कितने कार्टून को ऑक्यूपाई करेगा, 2 कार्टून को। इसी तरह से आपको निकालना कितना है, 1000 के लिए निकालना है, 1000 लीटर जूस जो बोतल के अंदर है वो कितने कार्टून को ऑक्यूपाई करेगा, 2 से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, 2 × 1000 यानी 2000 कार्टून यहाँ पे आपके पास आ जाएंगे, ठीक है। हाफ लीटर जो है आपका बोतल के अंदर जो जूस है वो 1 कार्टून को, 1 कार्टून के अंदर पैक किया जा रहा है। 1 लीटर जो आपका जूस है बोतल के अंदर वो 2 कार्टून को ऑक्यूपाई करता है। 1000 लीटर जो बोतल के अंदर जूस है वो ऑक्यूपाई करेगा 2000 कार्टून को। नेक्स्ट, द वॉल्यूम ऑफ ए हेमिस्फीयर विद रेडियस 5 सेंटीमीटर। एक हेमिस्फीयर है जिसकी रेडियस 5 सेंटीमीटर दी हुई है, तो उसका वॉल्यूम कितना होगा। वॉल्यूम ऑफ ए हेमिस्फीयर कितना होता है, वॉल्यूम ऑफ ए हेमिस्फीयर 2/3 πr³, 2/3 πr³, 2/3 π की जगह पे आप 22/7 लेंगे, r की जगह पे आप 5 × 5 × 5 लेंगे। यहाँ पे आफ्टर मल्टीप्लीकेशन के बाद आप इसको सिंप्लीफाई करने के बाद रिजल्ट लिख देंगे 252.3। ये आपके पास सेंटीमीटर था तो सेंटीमीटर क्यूब आपका वॉल्यूम आ जाएगा, ठीक है। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।